दोस्तों स्वागत है आपका हमारे आज के नए वीडियो में। दोस्तों आज हम आए हुए हैं ये एलजी की नॉन इन्वर्टर एसी की नॉइज़ की कंप्लेन पर। यानी इसका जब आउटडोर ऑन हो रहा है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो हम आउटडोर को खोलेंगे और देखेंगे कि प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों जैसे ही हमने आउटडोर का फ्रंट ग्रिल खोला उसके बाद ही हमें समस्या तुरंत दिख गई। यहाँ पे देखिए ये ब्लेड का जो होल्डर लगा होता है जहाँ पे ब्लेड्स मोटर से कनेक्ट होती है वो पूरी तरह से ढीला हो चुका है। और वो ढीला होने का कारण ये है कि इसका जो होल है शाफ्ट का वो बड़ा हो गया है। और वो बड़ा क्यों हुआ है वो हम आपको वीडियो में भी आगे बताएंगे। यहाँ पर ये देखिए ये जो होल्डर जो लगा होता है ये ज़्यादातर में लोहे का लगा होता है, लेकिन यहाँ पर ये प्लास्टिक का लगा हुआ है। ये एलजी की मॉडल है। यहाँ पर देखिए हमने इसीलिए ये लोहे का जो होल्डर लगा हुआ है उस तरह का ब्लेड लिया हुआ है। जो कंपनी का लगा हुआ था उसमें प्लास्टिक का होल्डर लगा था। इसकी वजह से वो समय के साथ धीरे धीरे घिसते हुए इसका छेद बड़ा हो गया। यहाँ पे हम आपको दिखा भी दें तो ये देखिए ये एलजी का जो ओरिजिनल लगा हुआ था, तो हमने ओरिजिनल ब्लेड नहीं लिया है, हमने यूनिवर्सल ब्लेड लिया हुआ है और वो लगाएंगे। और उसके लगाने से ये होगा कि उसका जो होल्डर का जगह है वो लोहे का है, जिसकी वजह से वो कभी फैलेगा नहीं। और उसमें दो तरह से प्रोटेक्शन मिलेगी। पहली प्रोटेक्शन तो ये है कि ये लोहे का है, और दूसरा यहाँ पे जो कसने के लिए दिया हुआ है वो एलेंकी मॉडल में दिया हुआ है। यानी हम एलेंकी से भी टाइट कर सकते हैं और उसके साथ साथ बोल्ट भी हम इसमें टाइट कर देंगे, जिससे कि ये हमारा जल्दी ढीला नहीं होगा। और दूसरा ये कि लोहे का होने की वजह से ये घिसेगा भी नहीं। तो दोस्तों हमने आपको मोटर की ब्लेड दिखा दी और अब उसके बाद हम इसकी सर्विसिंग कर रहे हैं। और आप लोग जो हमारे नए टेक्नीशियन भाई हैं उनसे एक ये सेफ्टी के लिए ये कहना है कि जब भी आप कभी आउटडोर की सर्विस कर रहे हो और इस तरह से सर्विस कर रहे हैं तो मोटर पर कवर जरूर लगा दें। आपको धीरे धीरे अनुभव हो जाएगा, उसके बाद आप बिना कवर के कर पाएंगे। लेकिन अगर आप नए हैं तो मोटर को कवर जरूर कर दें। और एल्यूमिनियम कंडेंसर अगर रहे तो प्रेशर का विशेष ध्यान दें, क्योंकि एल्यूमिनियम कंडेंसर हल्के होते हैं और ज़्यादा प्रेशर मारने की वजह से हो सकता है कि वो कहीं से लीकेज भी हो जाए, क्योंकि हमें कई जगह इन तरह की चीज़ों को देखने मिली हुई हैं। दोस्तों एक बात और, यहाँ पे देखिए एक पुराने टेक्नीशियन आए थे। जब ये ब्लेड ढीला हो गया था तो यहाँ पे उन्होंने किसी तरह से टेप लगा के जुगाड़ लगाया था, लेकिन वो सक्सेस नहीं हो पाया। तो यहाँ पे अब हम नया ब्लेड लगा दिए हैं और नया ब्लेड लगाने के बाद अब हम इसको चला करके देखेंगे कि हमारी जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हुई कि नहीं, जो आवाज़ की प्रॉब्लम थी। तो दोस्तों आप लोगों से भी यही कहना है कि अगर आप काम कर रहे हो और कुछ चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि कंपनी सही ही करे, आप अपने अनुभव के हिसाब से उस चीज़ को और अच्छा अगर कर सकते हो तो ज़रूर करें। जैसा कि हमने यहाँ पर कुछ इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश की और अब देखिए ये बिना किसी आवाज़ के फर्स्ट क्लास चल रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और हमारी वीडियो से आज आपने ज़रूर से ज़रूर कुछ नया सीखा ही होगा। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।